आज हमारे पास एक CPU आया है जो हमने 2018 में सेल किया था। कैबिनेट में से पुराने मदरबोर्ड को रिमूव कर दिया। ये CPU को अपग्रेड करना है क्योंकि कस्टमर को Windows 11 यूज़ करना है। पुरानी IO शीट को निकाल के न्यू IO शीट को इंस्टॉल कर दिया। इसमें न्यू मदरबोर्ड इंस्टॉल करेंगे, i5 6th जनरेशन 8GB रैम और H110 का मदरबोर्ड। न्यू मदरबोर्ड को इंस्टॉल करने से पहले ब्लोअर से कैबिनेट को साफ़ कर दिया। सभी कनेक्शन करके कैबिनेट को मदरबोर्ड में इंस्टॉल कर दिया। हमने इस PC में कस्टमर की ओल्ड SSD यूज़ किया। Windows 11 इंस्टॉल करके सभी ड्राइवर एंड सॉफ्टवेयर डाल दिए और CPU रेडी हो गया।